जरा सी बारिश में सड़कें बन गई तालाब। राजधानी लखनऊ के मोहनलालगंज क्षेत्र के ग्राम पंचायत कनकहा के कलंदर खेड़ा प्राथमिक विद्यालय के पास कृपाल के घर के पास बरसात के मौसम में आए दिन भरा रहता है पानी, जबकि यह गांव का मुख्य रास्ता। फिर भी जिम्मेदारों द्वारा लापरवाही बरती जा रही। यूपी लाइव न्यूज से अजय कुमार की रिपोर्ट। घरी तो है, यह जोड़ दे, जोड़